अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत आफियत के साथ होंगे। आइए इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आज की इस वीडियो में उर्दू का पार्ट नंबर 77 यानी कि 77 इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल पढ़ेंगे। और आज का हमारा सबक है वो है सन और हिजरी। ठीक है, सन हिजरी इसको कहा जाता है। उर्दू तारीख जो चाँद के हिसाब से जो महीना और साल चलते हैं, जैसा कि अभी 1441 हिजरी चल रही है। तो आइए इसके मुतालिक ये सबक है। चूँकि पूरा नहीं हो पाएगा इस पार्ट में, तो इंशाल्लाह कुछ सबक जो है इस पार्ट में पढ़ा जाएगा, अगला जो सबक बाकी रहेगा वो अगले पार्ट में इंशाल्लाह अज़्ज़वजल पढ़ा जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं पार्ट नंबर 77। तो चलिए चलते हैं किताब की तरफ और अपने सबक को पढ़ लेते हैं। 60 तो आप देख सकते हैं पेज नंबर 64। आइए इंशाल्लाह ये जो सबक शुरू हो रहा है यहाँ से इसको शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका जो टाइटल नेम है, ठीक है, ये है हिजरी। इसकी लिखावट आप देख लीजिए, कुछ अरबी की तरह लिखे हुए है हाँ और जीम हिजरी, और ये है सीन नून सन, और लास्ट में हिजरी सन हिजरी जिसको हम पढ़ते हैं। ठीक है, तो आइए पढ़ते हैं। इसमें थोड़ी सी स्पीड भी की जाएगी। ठीक है, इस वक्त तकरीबन दुनिया के हर गोशे में अंग्रेज़ी, ठीक है, ये नया लफ्ज़ है इसलिए इसको देख लीजिए, अंग्रेज़ी महीना और साल लिखने और बोलने का रवाज फैला हुआ है। ठीक है, फैला में ये पे और हा से जो मिलकर फ बनता है वो आएगा। लोगों को जब अपने किसी मामले में, है ना, में दीन तारीख़ मुकर्रर करना होता है तो वो यही अंग्रेज़ी तारीख़ और सन इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, जाहिर सी बात है, कोई भी हमें बाहर जाने का कोई एडजस्टमेंट करना होता है तो यही इस्तेमाल होता है। मुल्क हिंदुस्तान में, ठीक है, देखिए ये यहाँ पर हम ज़ेर देकर पढ़ेंगे क्योंकि मुल्क हिंदुस्तान पढ़े तब भी कोई हरज नहीं, मुल्क हिंदुस्तान में। ठीक है, अब आगे देखिए, ये डाल है डाक खाना, पोस्ट ऑफिस जो है ना, डाक खाना, कचहरी, काफ है, फिर ये चे, कचहरी, और रेलवे, रे या लाम, रेल और वे वगैरह के सारे, ठीक है, कारोबार में अंग्रेज़ी तारीख़ और सन से काम लिया जाता है। ठीक है, जाहिर सी बात है, टिकट वगैरह जो भी इस्तेमाल करते हैं बुक कराने में, सब में इंग्लिश तारीख चलती है। सन है ना, सीन नून, सन का माना साल है। इस लफ्ज़ को ज़्यादातर सीन या नून और नून के साथ हा मिलाकर लिखते हैं। आप देख सकते हैं, तो ये सने है, सीन नून हा है ना, मिलाकर लिखते हैं। ठीक है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुबारक नाम तो तुम पढ़ चुके हैं ना, पहले पार्ट में आ चुका, पढ़ चुके हो। आप अल्लाह ताला के जलीलुल क़द्र पैगंबर हैं, गुन्ना के साथ, हमारे सरकार प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस पैदाइश से तकरीबन 571, देखिए अलिफ काफ 71 साल पहले आप पैदा हुए, जब आपने अपनी पैगंबरी का, आइए आगे वाले पेज पे देख लेते हैं, जब आपने अपनी पैगंबरी का, ठीक है, सुबूत होगा या ऐलान होगा, ठीक है, पैगंबरी का ऐलान किया और दीन इस्लाम की तबलीग शुरू की, तो यहूदी है ना, यहूदी आ चुके, ये चे है। ठीक है, या फिर हो सकता है ये ब्लर हो चुका है ना, यानी इसको यूं ही पढ़ेंगे, यहूदी अलिफ है और ये पे मिल गए, आप और के, आपके सख्त दुश्मन हो गए, है ना। इस कौम के लोग बड़े गुस्ताख और शौक हुआ करते थे, नालायक है ना, गुस्ताख यानी कि मतलब के बेअदबी करना। ठीक है, आइए आगे वाला पैराग्राफ पढ़ लेते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले, ठीक है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जिस कौम की,
है ना, जिस कौम की हिदायत के लिए भेजे गए उस कौम का नाम यहूद और बनी इसराइल, है ना, बनी इसराइल है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने यहूदी बहुत गुमराह हो गए। इनके ज़माने में यहूदी बहुत गुमराह हो गए थे। यहूदियों ही को सीधी राह पर लाने के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, या इसको यूँ भी पढ़ सकते हैं हज़रत, है ना, ईसा अलैहिस्सलाम भी मुकर्रर किए गए। चुनांचे जब आपने तबलीग का काम शुरू फरमाया, ठीक है, तो यहूदियों में से चंद लोग ईमान ज़रूर लाए और मुसलमान हो गए, लेकिन उनमें के बड़े बड़े चौधरी लोग और उनके तमाम साथी, ठीक है, सीन अलिफ साथी, है ना, बाराती, ठीक है, अपने कुफ्र पर, साथी बाराती कहते हैं ना, उनके साथ आने वाले, अपने कुफ्र पर अड़े ही रह गए। फिर सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि आपके कत्ल की तैयारी मुकम्मल कर ली, ठीक है। यहूदियों ने आपके कत्ल की जो तारीख़ मुकर्रर की थी, ठीक उसी तारीख़ में अल्लाह ताला ने आपको आसमान पर बुलवा लिया और मलऊन यहूदी हाथ मिलकर रह गए, है ना। आप उस वक्त आसमान पर तशरीफ़ रखते हैं, आप इस वक्त, है ना, इस वक्त आसमान पर तशरीफ़ रखते हैं जब क़यामत आने में थोड़ा अरसा बाकी रह जाएगा, तब आप दोबारा ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगे। आप ही की पैदाइश मुबारक यानी मुबारक पैदाइश के पहले साल को अंग्रेज़ी तारीख़ और सन का पहला साल करार दिया गया है। अब यहाँ से जो है चुनांचे यहाँ से जो बात शुरू होगी, यानी कि अगला पैराग्राफ जो है यहाँ से अगला पेज है वो अगले पार्ट में पढ़ेंगे।